स्वागत है साथियों आपका अपने YouTube चैनल स्टडी विथ उदय में। तो दोस्तों आज मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताने वाला हूं। तो दोस्तों क्या आपको पता है कि बूम स्लैंग नामक सांप के काटने से आपके शरीर के हर छेद से खून निकलने लगता है। दोस्तों जो ये बूम स्लैंग नामक सांप होता है, यदि ये किसी इंसान को काट लेता है, डस लेता है, तो उसके पूरे बॉडी के जितने भी छेद होते हैं सभी जगह से खून निकलने लगता है। दोस्तों आपको ये इंटरेस्टिंग फैक्ट जान के कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।